Sultanaki. Delta balo ko raka makla. Dia mo gula mamata. Daddy. Mama guri, mama ta. Mama guri. Okay, mama ta. That's a bitch. Mama guri, baby. That's a bitch. Mama ta. That's a bitch. Answer. TV on, see. TV on, TV. See, TV loading. तो आज मैं बना रही हूँ चिकन टिक्का और सादा सी वाइट राइस इसके साथ। तो बड़ा मज़ा आता है इसमें। तो बस आज ये है मेरा काम। पहले तो मैंने ये 3 चिकन टिक्के के पीस लिए, 3 पीसेज हैं। तो इसमें हम सबसे पहले बड़ा बड़ा सा कट लगा देंगे ऐसे करके, ज़्यादा नहीं लेकिन बस 3 ऐसे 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 उल्टे करके भी लगा देने। इस तरह करके तीनों में लगा देने। तो ये मैंने यहाँ पे अदरक और जो हमारा लहसुन है वो थोड़ा थोड़ा सा पी लिया है। अब मैं इसको कर लूँगी ग्राइंड और इसका बना लूँगी पेस्ट इसमें। तो जी यहाँ पे मैं कर लूँगी इसको ब्लेंड अब। ये जी हमारा बन गया है। तो चिकन टिक्का मसाला में जाएगा चिकन टिक्का का मसाला, थोड़ा सा योगर्ट और ये अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो अब मैं निकाल देती हूँ और इसको कर लेती हूँ अच्छी तरह से मिक्स। पहले इसको निकाल देंगे। और ये आ गया है मेरा छोटा सा बेबी भी यहाँ पे। अब जाएगा योगर्ट और अब जाएगा चिकन टिक्का वाला। मेरे पास शान का मसाला है, आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो इसे कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। इसे कर लेंगे अच्छी तरह से मिक्स। आप देख रहे हैं मिक्स हो गए। अब हम इन्हें अच्छी तरह से अपने चिकन पे लगा देंगे। जैसा कि आप देख रहे हो मैंने बैटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। अब मैं इसमें टिक्का डाल दूंगी। पता नहीं आज मेरा बेटा बार बार गिर रहा है। बस मम्मा दा मिक्स की मम्मा दा मेरी नीट की बाजू का। बस इसी तरह से अच्छी तरह से सारे इसमें मिक्स कर देने हैं कि अंदर अंदर तक सब में चला जाए, मसाला सब में अंदर
चला जाए और फिर इसको आधे घंटे तक रख ले रहे हैं बस। तो उसके बाद हम इसे करेंगे ग्रिल। मामा जन से कहीं जमा, ये देखिए इसने मेरा किचन का सामान उठा लेता है। शिकी जाना सर भी रख गए इसका। बीबी जमा जान, ये मामा जान दे बीबी। पापा कम दे, पापा पापा शीशो जान दे। ये देखिए ये सर जिसका रेड है ये रखा है। जमा जान दे मामा जान दे। ख्याल रखने के बावजूद भी जब बच्चा गिर जाते हैं तो बस इंसान को बहुत अजीब लगता है। फिर ये देखिए सर इसका मामा जान सर, ये देखिए मामा जान दे। ले जमा बिशोरा आज तक गानो ले जा तक कार्टून लगो ले जी गो जी ले जी जमा जान आई Uh-oh. What did you? Did you go? Uh-oh. Uh-oh. ये मेरे पास है ग्रिल, ये मैं ओवन में रख दूंगी। इसके ऊपर ग्रिल है, इसको मैं ऑयल कर दूंगी और इस नीचे वाले सेक्शन में यहाँ पे मैं पानी डाल दूंगी ताकि चिकन जो है वो मज़े का बने। तो इसको सबसे पहले मैं इस पैन को कर दूंगी ऑयल, इस ग्रिल को सॉरी इसको थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे। ताकि जो हमारा चिकन है वो चिपके नहीं। इसके अंदर मैं पानी डाल दूंगी थोड़ा सा। और अब मैं इसके ऊपर चिकन टिक्का के जो पीसेस है वो रख देंगे। अच्छी तरह से मैरिनेट हो गए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस तरह करके हम रख देंगे अपने सब। तीनों की तीनों रख देंगे इस तरह से। ज़बरदस्त। ये बाकी का जो मसाला है वो हम ऊपर से लगा देंगे। और अब ये जाएगा ओवन में। नो नो बेबी चलते नाराजी, नो डोंट कम ओवर हियर, गो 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 गो। तो ये देखिए ये मैंने अब ये पीसेस रख दिए हैं इसमें। अब जब ये बनेंगी तब मैं आपको बता दूंगी, जल्दी बन जाती हैं। और ये देखिए इसको नो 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 किचन तो नाराजी, किचन तो मराजा बेबी वो शेफ किचन तो मराजा बिस्मिल्लाह। और ये देखिए क्या हाल बना दिया है, वेस्ट निकाल दिया है बीबी। येफी जान नो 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 टीवी तनीज दे मजा देखो राशा कम ओवर हियर कम हियर लाशी लाशी मामा तो लाशी। इसके साथ मैं बना रही हूँ वाइट राइस। तो चला जाएगा हमारे प्याज में ऑयल। थोड़े से राइस बनाऊंगी, हम सिर्फ दो बंदे घर में बस। तो ये ज़रा पिंक हो जाए। तो यहाँ पे ये हमारे प्याज हो रहे हैं, जाकर मटर डालते हैं अपनी बेबी पर एक। ये देखिए ये क्या हाय ये से गई ओ ये फिश से गई जान जमा।
देखिए बिस्क मेरा निकाला हुआ, इसे तोड़ दिया। माटी की जाना टमाट की बेबी। ओ जाती हैं। तब इसमें हम राइस का मसाला डाल देते हैं, थोड़ा सा भी डाल लेंगे मैं। और अब जाएगा इसमें नमक। हम अभी 1 कप पानी डाल देंगे। और यहाँ पर हम राइस का स्तर बंद कर देते हैं और हम जाते हैं देखते हैं अपने चिकन को। और ज़बरदस्त हो रहा है, बन रहा है। भी एक नज़र डालेंगे। What are you doing? हाँ मामा जी से गई, मामा जान से गई टीवी गुरी, टीवी गुरी। Colors: red, orange, pink, yellow, green, blue, brown, purple, black, white. Finish. Purple. Good boy. और ये जी इसके साथ बन गए हमारे मज़े का चिकन टिक्का राइस, वाइट राइस। बस घर में इसी तरह से मैं बना लेती हूँ कभी कभी, थोड़ा सा मज़े का। वरना इस 1 ईयर ओल्ड के साथ तो बनाना सब कुछ बहुत मुश्किल। देखे देखे ये चीज़ें निकालता है, देखिए इससे। नो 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 नो, मुझे नाडा गंडारी जान, मामा टोगोरा, बेबी बेबी मामा टोगोरा। तो बस ये देखिए, ये हमारा डिश लास्ट, मज़े का टिक्का ज़बरदस्त। और ये देखिए, उफ द फूड जेफ, मामा तो टाटा होगा, टाटा बेबी से टाटा टाटा टाटा। Look what the lights on. Don't repeat it, Mama G. Dear, what a good salad.
Dale, dale. Derechaji. Jano, derechaka ida. Bibi. Oh, oh. Bas सिर्फ one page दे.